बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से 21 फरवरी है, दूसरा महीना 2023 की एक बार फिर से एक शानदार वीडियो बनाने वाला हूँ। कल मैंने आप दोस्तों को मोहम्मदपुर बकरा मंडी के अंदर विज़िट करवाया था। आज मैंने अपने दोस्तों को अपने फार्म के जानवर दिखाने हैं। तो इससे पहले हमने इतवार वाला दिन 28 बकरे लगाए थे, वो हमारे सेल हो गए थे, लेकिन वो हमने वैसे ही लाट में दिखाए थे। तो अक्सर मेरे दोस्त मुझे कमेंट भी कर रहे थे कि शादेब भाई आप एक एक करके नहीं दिखा रहे, तो हमें वीडियो में मज़ा नहीं आया। तो आज आप दोस्तों ने मुझे सपोर्ट करना है। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ यार, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो किया करें और लाइक और शेयर व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर तमाम दोस्तों से गुजारिश है आप लोग मुझे सपोर्ट किया करें। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखाते हुए, फ्रंट कैमरे में आने का मकसद ये होता है, आजकल ऑनलाइन पर लोग फ्रॉड वगैरह कर रहे हैं, मुझसे लें या चाहे किसी भी बंदे से लें, वीडियो कॉल में लाजमी बात कर लिया करें और ख़ासकर जानवर देखा करें जो चीज़ आप वीडियो में देखते हैं। तो अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखाते हैं मेरे भाई। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। मेरे भाई आपको अभी बाइक कैमरे से इनका लुक दिखा रहा हूँ। बिल्कुल ही खूबसूरत और क्लास चीज़ें, तोता शेप में सारे के सारे ओरिजिनल चीज़ें। झालर देखें और इनकी क्वालिटी भी आप दोस्तों के सामने मेरे भाई। वीडियो मेरी मुकम्मल देखनी है, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। और आप दोस्तों से यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग आना चाहते हैं, लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है। कार्गो करवाना चाहेंगे तो कार्गो की सर्विस भी अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। एक एक करके जानवर आपको लाजमी दिखाए जाएंगे। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। बाकी ये जानवर आप कार्गो में मंगवाना चाहते हैं या आप अल्हम्दुलिल्लाह से खुद आना चाहते हैं, आप आ सकते हैं। ये चीज़ें होती हैं दोस्तों शाज़ेब गोट फार्म पर अल्हम्दुलिल्लाह से। इनकी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने अभी आपको पीछे से भी सही माने में दिखाता हूँ, फिर एक एक करके दिखाते हैं आपको। ये मेरे प्यारे भाई अभी आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही खूबसूरत और क्लास चीज़ें, सारे के सारे टाइगर बकरे और वजन वाले मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह से जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। वीडियो मेरी मुकम्मल देखनी है, आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा और फिर एक एक करके भी दिखाता हूँ। और ये देखें, ये टाइगर चीज़ें मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह से ज़बरदस्त चीज़ें और क्वालिटी वाले। अगर इसमें से आप लोग चुन के लेना चाहेंगे तो उसकी प्राइस ज़्यादा पड़ेगी। अगर आप लोग पूरी लाट लेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह से आज आपको शादेब गोट फार्म की तरफ से, और वैसे तो हमारी वीडियो जब अपनी होती है तो हमारी गुड़िया हमारे साथ होती है, लेकिन मैं अनम की तरफ से एक बार फिर से आप दोस्तों को एक स्पेशल लाट दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह से। इसके अंदर रेट बिल्कुल ही मुनासिब होगा। आज हम आपको बकरों में भी ऑफ़र दे रहे हैं, क्योंकि अक्सर हम बकरियों में ऑफ़र देते हैं। आज मैंने आपको बकरियों के फरुहटवन पिछले थी, आज मैंने आपको बकरियों के अंदर ऑफर देनी है मेरे प्यारे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी आपको एक एक करके दिखा देते हैं मेरे प्यारे भाई। ये दोस्तों माशाल्लाह से नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। इसकी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने। इसका सीना भी आपको दिखाता हूँ, माशाल्लाह से टाइगर बिल्कुल ही आउट क्लास चीज़ है। इसके दांत वगैरह भी आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल ही खूबसूरत चीज़ है। अक्सर आजकल दोस्तों की फरमाइश हो रही है कि शादी भी आप लोग जानवर जो दिखा रहे हैं उसके दांत लाजमी दिखाया करें और एज भी। इनकी जो एज है ना मेरे प्यारे भाई 10 माह से लेकर 11 माह के जानवर हैं और बिल्कुल ही गारंटी के साथ दोनों होंगे। दांत दिखाओ, मैं करीब से आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसने कितनी विथ पाई हुई है आप दोस्तों के सामने मेरे प्यारे भाई। ये कम से कम रमज़ान के फ़ौरन बाद दोंदा हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह से। ये नंबर 1 पे आ रहा है मेरे प्यारे भाई। अभी मैं आपको 2 नंबर वाला दिखाता हूँ। और माशाल्लाह से दोस्तों ये आ रहा है नंबर 2 पे। इसकी भी क्वालिटी देख सकते हैं आप दोस्तों के सामने, बहुत ही खूबसूरत और क्लास चीज़ है। ये 2 नंबर पे आ रहा है। इसके अलावा आपको वैक्सीनेशन भी करा के देंगे। अगर आप लोग कार्गो करवाना चाहेंगे तो कार्गो भी हो जाएंगे। इसके अलावा ये सैंपल के तौर पे आपको दिखा रहा हूँ, अगर आपको 50 की भी लाट चाहिए 50 भी मिल जाएंगे। अगर 40 की चाहिए 20 की चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी। कल अगर आप लोग बकरा मंडी डेरा गाजी खान के अंदर विजिट करेंगे तो वहाँ पर भी आपको विजिट करा दिया जाएगा। ये 2 पे आ रहा, अभी आपको 3 नंबर पे दिखाता हूँ। वीडियो मेरी पूरी देखने, आपको चला फिरा के लाजमी दिखाए जाएंगे। और मेरे प्यारे दोस्तों ये माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 3 पे आ रहा है ना अहमद, ये माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 3 पे। इसकी भी क्वालिटी देख सकते हैं आप दोस्तों के सामने, बहुत ही खूबसूरत और क्लास चीज़ है। ये 3 नंबर पे आ रही है। ये देखें टाइगर बकरा है माशाल्लाह से, झालर देखें और इसकी क्वालिटी आप दोस्तों के सामने है। ये आ रहा है माशाल्लाह से नंबर 3 पे। अभी आपको 4 नंबर वाला दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई। ये दोस्तों माशाल्लाह से अबलग प्रिंट के अंदर आ रहा है। ये भी आप लोगों की क्वालिटी देखें, सॉरी दोस्तों इस बकरे की क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। तो ये मैंने अबलग प्रिंट के अंदर जानवर भी ऐसे निकाले हैं, चीज़ें माशाल्लाह से। लाट में मैंने कहा दिखाने का फ़ायदा नहीं है, वो चीज़ें दिखाते हैं जिसके अंदर मेरे दोस्तों को फ़ायदा भी हो और अच्छी चीज़ और क्वालिटी वाले अच्छे मियार का जानवर दिखाऊँगा माशाल्लाह से आप दोस्तों के सामने है। ये आ रहा है मेरे प्यारे दोस्तों नंबर 4 पे आ रहा है। अभी आपको 5 नंबर वाला दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। ये दोस्तों माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 5 पे। ये पीटर का शोर आ रहा है। असल में हमारी ज़मीनें हैं तो पानी वगैरह लगाया हुआ है, तो अगर शोर हो तो माजरा चाहते हैं मेरे प्यारे भाई, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि आपको ऊंची आवाज़ में सही माने में बात करके दिखाएं और बकरे भी अच्छी क्वालिटी के दिखा रहा हूँ। ये 5 नंबर पे आ रहा है मेरे प्यारे भाई। अभी आपको 6, 7 और 8 वाला दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। सारे के सारे मोटे ताज़े और वज़नी बकरे। ये 5 आ चुके हैं, अभी आपको 6 नंबर वाला दिखाता हूँ मेरे भाई।
ये टाइगर बकरा आ रहा है माशाल्लाह से। ये देखें सारे के सारे वो कहते हैं ना मोटे ताज़े बकरे हैं, बिल्कुल ही डबल हड्डी वाले। ये आ चुका है माशाल्लाह से नंबर 6 पे। अभी आपको 7 नंबर वाला दिखाता हूँ। अभी आप इनको स्टाला डाल सकते हैं, तूड़ी, चोकर, खल, गंदम, जो चीज़ आप डालें डाल सकते हैं, लेकिन जो भी खुराक देनी हो मेरे प्यारे भाई कम सिरे से डाला करें, थोड़ी सी नॉर्मल में। फिर यानी कि 1 हफ्ते के बाद, 2 हफ्ते के बाद, 1 महीने के बाद आप इनकी खुराक थोड़ी थोड़ी बढ़ा दिया करें कि देखें बकरा यानी कि उस चीज़ के ऊपर सही माने में रिकवर हो रहा है, यानी कि उसकी खुराक के ऊपर। तो ये 8 आ चुके हैं, सॉरी दोस्तों 6 आ चुके हैं। अभी आपको 7 और 8 वाला दिखाता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये आ चुका है नंबर 7 पे। और रेट के हवाले से अगर बात की जाए ना तो इनका रेट तो आपको पता है, मोहम्मदपुर बकरा मंडी के अंदर भी आप दोस्तों ने बकरों का रेट चेक किया होगा, और भी राजनपुर पुलकंबर वगैरह के ना, तो और भी फार्म वाले भी वीडियो लगाते हैं। तो वैसे तो इनका रेट है 45,000, 40,000, और लेकिन हम आपको देंगे अपनी प्यारी गुड़िया की तरफ से फाइनल 38,000 के हिसाब से। इसके अंदर मैं कमी पेशी एक पैसे की भी नहीं करूंगा। अगर आप लोग चुन के लेना चाहेंगे, इसमें 50 वाला भी है, 45 वाला भी है, लेकिन आप पुट्ठे में लेंगे तो ये आपको फाइनल 38 में पड़ेगा। ये आ चुका है माशाल्लाह से नंबर 7 पे। अभी आपको 8 नंबर वाला दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ दिखाते हैं। ये राजनपुरी माशाल्लाह से दोस्तों एक आपको दिखा रहा हूँ अभी, ये आप लोग चेक कर लें, इसकी भी क्वालिटी देख आप दोस्तों के सामने है। अभी आपको पूरी लाट चला फिरा के दिखाते हैं। इसके अंदर 3 जो है ना राजनपुरी हैं, 3 जो है ना अबलग के अंदर है, बाकी 5 जो है ना राजनपुरी हैं। 38,000 के हिसाब से फाइनल फिक्स प्राइस होगी मेरे भाई। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप दोस्तों को पसंद आई होगी। तो हमारी वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना। ये देखें मेरे प्यारे भाई सारे के सारे मोटे ताज़े हेल्दी बकरे, ठीक हो गया ना मेरे प्यारे भाई। तो वीडियो के एंड में आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। इंशाल्लाह से हम आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर